पापा आप ठीक हो? हाँ बेटा सब ठीक है। अरे पापा सामने आ जाना, कहाँ कहाँ ढूंढा तुझे, भैया कुछ दे दो। थक गई है अब तेरी माँ, आजा सांझ हुई मुझे तेरी फिक्र धुंधला गई। अरे खेतों में बीज डालता हूँ, चलो बीज फैलाता हूँ। और एफआर केले के पेड़ एकदम बड़े हो जाते हैं और उसमें पहले उठाते हैं और बंदर फटे कपड़े पहने खड़ा होकर खुश हो जाता है। अरे वाह कितने सुंदर केले हैं, ये 2 ले लेता हूँ, अब ठेले में रख देता हूँ, बस हो गया। अरे भाई ये ले मेरा केले का झूला। शुक्रिया बंदर भाई, ये मेरे लिए। हाँ तू रख ले, धन्यवाद। ले लो ले लो ले लो ले लो ले लो ले लो। बंदर ये ले तेरे लिए सारे पैसे। भैया सर्दी खांसी की दवा देना। हाँ ये लो पैसे दे दो। माँ दवा ले आई, शाबाश बेटा। प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करें।